बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हिकमती राज। और उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। दोस्तों मुरगज़ ग़िज़ाएँ खाने की वजह से आजकल हमें बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल, मोटापा, गैस, कब्ज़, मोशन लगना, खट्टे डकार आना, तबख़ीर मैदा, हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, नींद की कमी, मैदे की खुश्की, जिगर की कमज़ोरी, खून का ना बनना। तो ये तमाम मसाइल चर्बी और वज़न बढ़ने की वजह से होते हैं। खाना खाने के बाद हम फ़ौरन चाय का इनकार करते हैं, कोशिश करते हैं कि हम जल्दी से जल्दी चाय पिएं। लेकिन आपने गौर किया होगा कि पठान हज़रात जो हैं, ख़ान हज़रात जो हैं, वो खाने के बाद चाय बिल्कुल भी नहीं पीते, क्योंकि चाय तेज़ाबियत करती है और फ़ैट पैदा करती है। तो दोस्तों आपसे गुजारिश है कि आप खाने के फ़ौरी बाद बिल्कुल भी चाय मत पिएं, इससे आपका वज़न भी बढ़ेगा, मैदा भी डिस्टर्ब होगा और गैस भी होगी। इस तरह ये आप लेमन ग्रास कावा, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको कैमरे के सामने बिल्कुल करके, ये लेमन ग्रास कावा खाने के बाद बहुत ही ज़बरदस्त इफ़ेक्टिव है। ये आपके वेट को भी लॉस करेगा, वेट भी कम करेगा आपका बहुत ही जल्दी, और बहुत ही अच्छी चीज़ है। इससे आपका जिगर भी बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा और आपको खुराक भी हज़म होगी। इससे आपका पेट भी कम होगा और वज़न बहुत ही जल्दी आपका कम होना शुरू हो जाएगा, पेट भी कम होना शुरू हो जाएगा। आप बिल्कुल स्लिम एंड स्मार्ट नज़र आएंगे और आपके चेहरे पे रौनक भी होगी। और ये कावा हमने तैयार कर लिया है, आपको शॉर्टली हमने कावा तैयार करके बताया, दिखाया है कि ताकि आप दे सकें। इस तरह गर्मा गर्म कावा आपका तैयार हो गया है। आपने कोशिश करनी है कि खाने के बाद आप चाय की बजाय इस कावे का इस्तेमाल करें, सुबह दोपहर शाम। इंशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त कावा है। लेमन ग्रास का कावा आप आसानी से, इसमें कोई चीज़ भी डालने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ लेमन ग्रास आपने डालना है और इसमें हल्की सी चीनी डाल लेनी है। ज़ियाबितस और शुगर यानी शुगर के मरीज़ बिल्कुल भी इसमें चीनी का इस्तेमाल मत करें, ये आपके लिए नुकसानदेह है, क्योंकि शुगर वाले मरीज़ तो बिल्कुल चीनी भी नहीं खा सकते। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़बरदस्त कावा है। आपने कोशिश करनी है कि खाने के बाद अगर आपने चाय की बजाय कावे का इस्तेमाल करें, तो इससे आपको खाना भी हज़म होगा और आपका पेट भी नहीं बढ़ेगा, आपका वज़न भी कम होगा। और जो पेट की चर्बी है, जिस्म की चर्बी है, जिसकी वजह से बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है, भाग दौड़ भी नहीं सकता है इंसान, थक जाता है, सांस चढ़ता है, मैदा खुराक भी नहीं हज़म करता। इन तमाम मसाइल को इंशाल्लाह ये ज़बरदस्त बहुत ही इफ़ेक्टिव कावा है। मैंने तजर्बा किया है, तज़किया किया है। और जाते जाते दोस्तों हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, वीडियो पसंद आई लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।